मैं तो गिरते गिरते बच गई, लेकिन आप सब मत गिरना, क्योंकि आपके लिए बेस्ट 200cc सुपर बुल एटीवी बाइक, जिसका पावर एकदम बुल जैसा आएगा। इसकी स्पीड आपको 80 मिल जाती है और इसकी लोडिंग कैपेसिटी जो है तकरीबन 300 kg तक का है। स्टार्टिंग में आपको 4 हंटिंग लाइट मिल जाती है, साथ में डिजिटल मीटर मिलता है सिल्वर कोट के साथ, और इसमें आपको 2 रिमोट के साथ 2 चाबी भी मिल जाती है। स्पेशली ऐसे कच्चे सड़कों के लिए, अगर आपकी नियर भी ऐसी कच्ची सड़कें, उसके लिए बेस्ट एटीवी बाइक। अगर आप सब भी ऑर्डर देना हो तो हमारे पेज पे जाइए, फॉलो कीजिए, शेयर कीजिए और ऑर्डर के लिए हमें डीएम कीजिए। थैंक यू सो मच।